भेरा से खबर है जहां मोटरसाइकिल और गधा गाड़ी के दरमियान तसादुम हुआ। एक शख्स जहां बहक, दो शदीद जख्मी हो गए। भेरा में मलकवाल रोड पर मोटरसाइकिल और गधा गाड़ी के दरमियान हादसा पेश आया है। पुलिस के मुताबिक इरशाद अपने दो मुलाजमीन के हमरा जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। हादसे में इरशाद मौके पर ही दम तोड़ गया, जबकि शुएब और शर्जील शदीद जख्मी हो गए। अस्पताल जराये के मुताबिक जख्मी शुएब को तशवीशनाक हालत में DHQ सरगोदा मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू 1112 ने मौके पर पहुंच के मुतवफ़ी और जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल भेरा मुंतकिल कर दिया।